आज हम आपको एक ऐसे पक्षी के बारे में बताने वाले हैं जो लगभग 10 महीनों तक हवा में उड़ सकता है। अब आपके दिमाग में बहुत से सवाल आ गए होंगे, चलिए आपको बता ही देते हैं कि स्विफ्ट एक मध्यम आकार का हवाई पक्षी है। सोना, खाना पीना, यहाँ तक कि पंखों पर ही प्रजनन की क्रिया। शायद ही स्विफ्ट ज़मीन को छूते होंगे। वे 70 मील प्रति घंटे की प्रभावशाली शीर्ष के साथ स्तरीय उड़ान में सबसे तेज़ पक्षी भी है। सफ़ेद गले के साथ स्विफ्ट सादे भूरे रंग के होते हैं, लेकिन आकाश के खिलाफ उड़ान में ये काले दिखाई पड़ते हैं। भारत में इस पक्षी को बतासे के नाम से जाना जाता है। इसी तरह की अमेजिंग वीडियोस के लिए हमारे वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।